थैंक्स फॉर जॉइनिंग। जब इंसान कोई स्पाइसी खाना या बहुत ज़्यादा मसालेदार वाली कोई चीज़ खाता है तो उसको अचानक से हिचकी क्यों होना शुरू हो जाती है, इसकी क्या वजह है? खाने में इस्तेमाल की जाने वाली जो मिर्चें होती हैं, जो चिली पेपर्स होती हैं, इनके अंदर एक केमिकल कंपाउंड मौजूद होता है जिसको कैप्सिकन कहा जाता है। ये केमिकल के ग्रुप्स का एक हिस्सा होता है जो कि खाने में इस्तेमाल की जाने वाली मिर्चों में मुनफरद सा जायका, इंडिविजुअल टेस्ट और इसके अलावा हीट यानी हरारत जो है वो देता है। जब कोई इंसान कोई स्पाइसी खाना, जब ज़्यादा मिर्च वाली कोई सब्जी या फिर डिश खाता है तो इस खाने में मौजूद जो मिर्चें होती हैं, जिसमें मौजूद केमिकल कंपाउंड जिसको कैप्सिकन कहा जाता है, ये कैप्सिकन इंसान के डायाफ्राम यानी खुराक की नाली के अंदर मौजूद जो न्यूरॉन्स होते हैं उनको एक्टिवेट कर देते हैं, उनमें हरारत पैदा कर देते हैं, यानी इनमें झंझनाहट पैदा होती है जिसकी वजह से इंसान को जो है हिचकी आती है। कैप्सिकन को दूसरा नाम जो है वो जलन या फिर चुभने वाली कोई चीज कहा जाता है। कैप्सिकन की वजह से पैदा होने वाली हिचकी को दूर करने के लिए इंसान पानी पीता है या फिर कुछ देर के लिए सांस को रोकता है। हिकअप्स या हिचकी को रोकने के लिए आप क्या तरीका इख्तियार करते हैं, ये कौन सा मेथड जो है वो आपके लिए बेहतर रहता है? आप इस तरीके के मेथड को या अपने एक्सपीरियंस को लेकर शेयर कीजिएगा।